क्या हुआ तेरा वादा, जो कसम वो इरादा। हेलो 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 चिक चिक हेलो चिक हेलो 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 हेलो। गुड मॉर्निंग, दिस इज़ फ्लाइंग विद जान कैंप्रा। फिर से आप सभी को स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पे। गुवाहाटी आए थे का दोपहर को आके मेरे दोस्त संजय को मैं कॉल किया तो उसका साथ में गए लाखटोकिया और वहाँ जाके मैं गोप्रो की कुछ एक्सेसरीज में ख़रीदा वहाँ। गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मैं नया जो एडाप्टर लिया है गोप्रो का और उसके बाद मैं साथ लिया था सोनी का माइक और एक्स्ट्रा बैटरी भी लिया था मैं गुवाहाटी जाके। तो मैं जो माइक है एडाप्टर का साथ वो मैं साउंड चेक करूँगा अभी कैसे साउंड आता है। सत्संग विहार मंदिर है ये 2 नंबर गेट होके मैं जाऊँगा अभी देशबंधु होके। जो देशबंधु हायर सेकेंडरी, वहाँ पर होजाई में सबसे ज़्यादा साइंस के लिए अच्छा स्कूल है। यहाँ पर बहुत सारे दूर दूर से आते हैं पढ़ने के लिए। यहाँ सीट मिलना भी बहुत मुश्किल है और उस स्कूल के रिज़ल्ट काफ़ी अच्छे हैं। काफ़ी साल से, बहुत पुराने समय से इस स्कूल का नाम है, स्पेशली फॉर साइंस। अभी तो वो आजमल का बहुत सारे स्कूल है, वहाँ पर बहुत अच्छा रिज़ल्ट दे रहे हैं। लेकिन पुराने टाइम पे यहाँ पर बहुत अच्छा रिज़ल्ट दिया करता था। फिर भी अभी भी यहाँ पर हायर सेकेंडरी का रिज़ल्ट काफ़ी अच्छे हैं। ये हुआ है देशबंधु स्कूल। मैं फ़िलहाल जाऊँगा माईबांग। होजाई टाउन से शांतिवन होके कुछ दूर आते ही यहाँ पर बन रहे हैं रविंद्रनाथ टैगोर यूनिवर्सिटी। यहाँ पर बहुत बड़ा एक कैंपस है, बहुत सारे ज़मीन आर्ट फिलिंग कर दिया है, अभी बाउंड्री भी लगा रहे हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे बिल्डिंग बनेंगे। यहाँ पर बहुत अच्छा होगा। यहाँ पर यूनिवर्सिटी बनने के बाद लोग काफ़ी सामने पर ही अपना मास्टर डिग्री कर सकेंगे। यहाँ पर देखिए कितना बड़ा कैंपस से बना रहे हैं। मैं सोचा पहले क्या इंडस्ट्री बन रहे हैं, लेकिन यहाँ पर हम बोर्ड देखा तो यहाँ पर लिखा हुआ है साइट फॉर रविंद्रनाथ टैगोर यूनिवर्सिटी। इसको गोसोरा कहते हैं इस जगह को। तो ये बस्ती मणिपुरी कम्युनिटी रहते हैं यहाँ पर। बहुत साल पहले हम जब 10th स्टैंडर्ड में थे तो इस बस्ती का बहुत सारे लाइसा भी हमारे साथ टेस्ट एग्ज़ाम देने के लिए गए थे हमारे स्कूल पे। लाइसा भी मीन्स ब्यूटीफुल गर्ल्स इन मणिपुरी। हम लोग इधर उधर घूमते रहते हैं, साइकिल चला चला के हम लोग पूरा पतला दुबला बन गए थे उस टाइम पे। और हम शॉर्टकट आके इस जगह पर पहुंच गए हैं। यहाँ से तकरीबन 4 और 5 किलोमीटर जाने के बाद मिलेंगे हमको मेन रोड जो नौगांव बाईपास गुवाहाटी को कनेक्ट करते हैं, यहाँ से सिलचर तक। होजाई से पहले हाईवे कनेक्ट करने के लिए नीलबागान होके जाना पड़ता था और ये रास्ता काफ़ी छोटा था। तो बाद में इस रास्ता को बनाया है, काफ़ी बड़ा बनाया है वो सीसी ब्लॉक के साथ। 100 बेड की हॉस्पिटल होजाई पे, सिविल हॉस्पिटल। तो आजकल लोग ज़्यादा बीमारी होते हैं, आजकल लोग खाने पीने का कुछ केयर नहीं होते, इसलिए हॉस्पिटल में लोग ज़्यादा भीड़ होते हैं। उसको देखते हुए यहाँ पर बनाया है गवर्नमेंट ने एक बड़ा सा हॉस्पिटल, डिस्ट्रिक्ट सिविल हॉस्पिटल होजाई। यहाँ पर 200 बेड है ऐसा सुना है मैंने, बहुत काफ़ी बड़ा है। होजाई पे और भी प्राइवेट हॉस्पिटल है जैसे कि हाजी अब्दुल मजीद मेमोरियल हॉस्पिटल, काफ़ी बड़ा है और वहाँ पर नर्सिंग का ट्रेनिंग भी करते हैं। ये बिल्कुल हाईवे की नज़दीक पर है। इसको जुरा पुखुरी कहते हैं। बहुत बड़ा सा एक पौन है यहाँ पर, पुखुरी है जो राजा की टाइम पे बनाए हुए हैं। तो इसको आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने इसको अच्छे से प्रोटेक्ट करके रखा है बाउंड्रीज दे के। मुझे मिल गए हाईवे, लेफ्ट जाने से मिलेंगे नौगांव गुवाहाटी और हम फ़िलहाल जाएंगे राइट होके। यहाँ पर थोड़ा थोड़ा बारिश भी है शायद। ये मैं जिस तरफ जा रहा हूँ इस तरफ मिलेंगे लामडिंग, उसके बाद डिमा हासाओ, उसके बाद सिलचर
और लामडिंग से स्ट्रेट चले जाने से एक छोटा रास्ता है, डिफू जा सकते हैं। और ये जो हाईवे है, ये हाईवे सीधे जाने से हमको मिलेंगे हाफलोंग, उसके बाद सिलचर। काफ़ी दिन हुए हैं, मुझे बुखार है, फीवर था, डिसेंट्री हुआ था, तो अच्छा हुआ। तो ये जो कॉफ पे फिर से शुरू हुआ है, और ये हम राइड करने की वजह से वो कॉफ अच्छा नहीं हो रहे हैं। तो अभी क्या करें, आना जाना पड़ता है यार। तो यहाँ से अभी भी 2 घंटे जैसे लग जाएंगे माईबांग पहुँचने के लिए। यहाँ पर आने से एक बात ध्यान रखना पड़ता है कि यहाँ रॉन्ग साइड पे काफ़ी गाड़ी आ जाते हैं, लोग साइकिल चला के, गाड़ी चला के, बाइक चला के। तो जो टर्निंग होते हैं तो दिखाई नहीं देते हैं, तो बहुत मुश्किल हो जाते हैं। तो बीच में ये कागज़ का फूल है, अभी थोड़ा फूल कम हो गए हैं, लेकिन भी काफ़ी अच्छे दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर। जाने कहाँ गए वो दिन कैसे बताऊं। रबर का स्पीड ब्रेकर है, काफ़ी यह ढिंचक रोड है, ढिंचक हो जाता है। तो नहीं मालूम होने से यहाँ पर काफ़ी एक्सीडेंट भी होता है। ढिंचक। यहाँ पर जब लैट्रिन जाने का मन करेगा ना, तो यहाँ पर निकल जाएंगे। हम घुस गए हैं फॉरेस्ट एरिया, इसको पार होने के बाद मिलेंगे लामडिंग। ये काफ़ी दूर है। पहले जब ये रास्ता बनने से पहले इस रास्ता को क्रॉस करने के लिए पुलिस सिक्योरिटी दिया करता था। तो एक बार में गाड़ी जमा होने के बाद ये एक टाइम होते हैं, उस टाइम पर गाड़ी जाना पड़ता था। तो ये रास्ता बनने के ढिंचक रोड यार। तो ये रास्ते बनने के बाद वो समस्या हल हो गए हैं। तो यहाँ पर क्या होते हैं, तो डकैत ज़्यादा होते हैं। लोग रास्ते पे रुका रहता है, गाड़ी रुका के कुछ सामान छीन लेते हैं, पैसा छीन लेते हैं, नहीं मिलने से आदमी को मार देते हैं। काफ़ी दिक्कत होता था उस टाइम पे इस रोड को पार होने में। कुछ ये कम्युनिकेशन डेवलप होने के बाद कितना आसान हो जाते हैं लोगों के ज़िंदगी में। तो मैं गुवाहाटी से ये जो माइक है, सोनी का माइक लिया है और एडाप्टर लिया है। उसके बाद क्या लिया है मैंने, वो एक्स्ट्रा बैटरी भी ले लिया है मैंने, क्योंकि ये बैटरी जो है जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। तो मुझे बीच में चार्ज करना काफ़ी दिक्कत हो जाता है, इसलिए मैंने ले लिया है एक्स्ट्रा बैटरी। और मैं बहुत दिन राइड कर रहा था विदाउट माइक। तो दिक्कत क्या होते हैं, हेलमेट पहनने के बाद, राइड करने के बाद जो हम बोलते हैं तो आवाज़ अच्छा से नहीं आते हैं। तो इसलिए मैंने ले लिया है एक बढ़िया सा सोनी का माइक, जो 2000 लिया है माइक पर, और एडाप्टर पे लिया है 4000 और बैटरी पे लिया है 2000। तो इस हम एक्स्ट्रा 8000 का और भी सामान ले लिया है। और साथ ही साथ में ले लिया है राइनॉक्स का डी गार्ड, वो भी 4000 ले लिया है, 50 रुपीज़ कम, 3950। माइक लेने के बाद मैं फर्स्ट राइड कर रहा हूँ। साउंड कैसे आ रहा है मेरे को पता नहीं है, मैं अच्छा से फिटिंग नहीं किया है। तो मैं माईबांग जाने के बाद अच्छा से फिटिंग करूँगा इसको हम जस्ट लगा के रखा है, क्योंकि मुझे इतना टाइम नहीं था इसको अच्छा से फिट करने के लिए। यह एनिमल कॉरिडोर है। इस सब जगह पर मोस्टली एलिफेंट रोड क्रॉस करते हैं। तो हम 2 बार मिला था इस रोड पे। एक बार तो बलबल बच्चा में हाथी का सूर का नीचे से हम गाड़ी चला के क्रॉस हो गए थे, नहीं दिखाई दिया था दूर से। तो सामने पर आके देखा तो हम स्पीड दे दिया और जैसे तैसे उसका सूर का नीचे से पार हो गया। तो कभी समस्या हो सकता है। एक बार तो रास्ते के बीच में खड़ा था, तो लोग भी काफ़ी, गाड़ी रुका हुआ था, उस लोग ने मुझे थमाया तो मैं भी रुक गया, नहीं तो मैं सीधे जा रहा था यार। ये ब्रिज मिल गए है। तो आज तो काफ़ी ठंडे भी है। 258 सिलचर, लामडिंग 11 किलोमीटर, अभी भी 11 किलोमीटर बाकी है यार यहाँ से।
क्या हुआ तेरा वादा, जो कसम वो इरादा, भूलेगा दिन जिस दिन तुम्हें वो जिंदगी का आखिरी दिन होगा। क्या हुआ तेरा वादा, बम बम भोले। अभी क्रॉस हुआ है एक शिव मंदिर जंगल का बीच में। यहाँ पर 2-3 शिव मंदिर है। यहाँ पर शिवरात्रि पे लोग पूजा भी किया करता था, मैंने देखा है। तो जंगल का बीच में जाते वक्त ऐसे यहाँ पर सुनसान है, लेकिन मंदिर रहने से काफ़ी दिल को एक जो डर है वो ख़त्म हो जाता है। नेशनल हाईवे 27 पर हम जा रहे हैं फ़िलहाल होजाई से माईवांग की ओर। और अभी बजा है 5 बजे 17 मिनट शाम की। और आज का वेदर है काफ़ी ठंडे, बारिश का मौसम है और दिया है कोई कई जगह में बारिश। और उसी के कारण यहाँ पर का जो टेम्परेचर है काफ़ी लो है और जाने में लगा है मुझे ठंडे। और इस ठंडे के बीच में मैं अकेले जा रहा हूँ बाइक राइड करके। और कुछ दूर जाते ही मुझे मिलेंगे लामडिंग। अभी फिर से हम 3 नंबर ब्रिज मिला है, एक लॉन्ग ब्रिज। इस ब्रिज को क्रॉस करते ही हम जा रहे हैं आगे की ओर। और कुछ दूर अंधेरे होने से पहले मुझे मिल जाएंगे लामडिंग। लामडिंग से हम सीधे जाएंगे डिमा हासाओ एंट्री लेने के लिए। वहाँ पर एक छोटा सा ब्रिज है, तो ब्रिज पार होते ही मुझे मिल लेंगे डिमा हासाओ। चलो, सिलचर 247 किलोमीटर, हाफलोंग 117 किलोमीटर एंड माईवांग 72 किलोमीटर फ्रॉम हियर। अभी भी मैं जंगल का बीच पर ही हूँ और शाम हो गए हैं यार। यहाँ से इस लेफ्ट टर्न लेके सीधे जाने से डिफू मिलेंगे। अभी फ़िलहाल में जाएंगे हाईवे को कंटिन्यू करते हुए। फ़िलहाल मुझे मिल गए हैं लामडिंग। इस रोड से जाते ही लामडिंग टाउन मिलेंगे और हम जा रहे हैं फ़िलहाल स्ट्रेट। आते आते ये पहुँच गए हैं जयगुरु होटल। ये होटल का नाम जयगुरु है, लेकिन यहाँ पर मीट मिलता है यार। हाफलोंग यहाँ से 113 किलोमीटर है, माईवांग 68 किलोमीटर है, सिलचर 243 किलोमीटर। यहाँ पर कुछ ढाबा है, मुझे अच्छा लगता है ये ब्लू हिल वाला ढाबा। यहाँ पर हम बराबर आते हैं, जब हम आना जाना होता है तो इस रास्ते पर। तो हाँ, भूख लगने से हम यहीं पर घुसते हैं। और मेरे राइट साइड पर है 40 राइजिंग डे योर सॉरी, ये कितना असम बटालियन का कैंप है ये। और सेकेंड असम पुलिस TF बटालियन कैंप है। यहाँ पर असम पुलिस का 2nd बटालियन कैंप है। आते आते अभी ये ब्रिज पार होते ही 31 बन जाएंगे 08, क्योंकि ये जो 31 होजाई डिस्ट्रिक्ट का जो कोट है अभी बन जाएंगे 08 डिमा हासाओ, यानी कि डिमा हासाओ हम घुस गए हैं फ़िलहाल। ये फॉरेस्ट गेट है, फॉरेस्ट चेक पोस्ट है, पुलिस चेक पोस्ट है। यहाँ पर राइट साइड पर पुलिस का स्टेशन है। कुछ प्रॉब्लम होने से आप यहाँ जा सकते हैं। इसको कहते हैं मंडरडिसा। यहाँ पर डिमा हासाओ पे हम लोग फ़िलहाल एंट्री कर लिया है। अभी हमको मिलेंगे टोल गेट। डिमा हासाओ एंट्री लेते ही फर्स्ट टोल गेट मिलेंगे। अरे यार, आज काफ़ी ठंड है, बीजेपी का झंडा लहरे है, क्या हो रहे यार। तो हमको जाएंगे इस साइड होके। यहाँ पर लाइट ऑफ है। यहाँ पर काफ़ी स्ट्रीट लाइट है लेकिन ऑफ है। कभी कभी ये जलते रहता है तो काफ़ी सुंदर लगता है मेरे को। और ऊपर से जा रहे हैं घर बर्ड्स। जिंदगी की यही रीत है, हार के बाद ही जीती है। कभी आंसू है कभी खुशी, कभी आज गम है तो कल है खुशी। जिंदगी की यही रीति है,
हार के बाद ही जीती है, जिंदगी की यही रीत है, हार के बाद ही जीती है। फिलहाल मैं ऑफ करता हूँ मेरे गोप्रो को क्योंकि अंधेरा हो गया है। मैं कई लाइट मिलने के बाद आपको दिखाने के लिए कोशिश करूँगा ये रोड के, लेकिन फ़िलहाल ये अंधेरा ही होंगे, इसलिए फ़िलहाल मैं ऑफ करता हूँ और मैं जाता हूँ आराम से राइड करके। बाय बाय।